सुनो यार। हाँ यार मैं बहुत देर से वो एक आसन करने की कोशिश कर रहा हूँ, हो नहीं पा रहा। थोड़ी सी हेल्प कर दो, जल्दी आ जाओ। आ रही हूँ। यार वो उर्दू वाला आसन नहीं हो पा रहा मेरे। उर्दू आसन? हाँ वो कैसे होता है वो उर्दू वाला? अर्धशलभ आसन। हाँ वो जरा थोड़ा सा हेल्प करा दो उसमें। ठीक है। नहीं हो रहा मेरे। आ जाओ इधर आओ तुम। ठीक से करो, पकड़ो पैर, सीधे करो ठीक से, बिल्कुल सीधे कर दिए। ठीक है। हो गए। थोड़ा सा, हाँ ठीक है। क्या कर रही हो? क्या क्या कर रहे हो ये? अरे ठीक से पकड़ो। अरे तुम क्या कर रहे हो ये? गिर जाऊंगा मैं। पर तुम क्या हुआ? गिरा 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 गिरा। नहीं गिरे। अरे संभाल के। तो तुम क्या कर रहे हो ये? हद कर दिया तुमने। यार तुम हद कर रहे हो, मैं हद कर रही हूँ। मार दिया मैंने कहा मार दिया? क्या था यार ये? भाई क्या करूं? तो तनी क्या कर देते हो? और खिला दो मुझे रात मूली के यार पराठे। मूली के पराठे और खिलाओ रात को, यही होगा। चलो मैंने बोला था मूली के पराठे खाओ। दूसरा करो, इधर आओ। मैं नहीं करा रही कोई। अरे आ जाओ, अब नहीं करूंगा, अब नहीं करूंगा। अब ठीक हो गया, अब तो अब की बार होनी चाहिए बिल्कुल भी। हो गया, सब नॉर्मल है अब। सब नॉर्मल है, नॉर्मल है। अरे दैनिक प्रक्रिया है यार, तुम भी हद कर रही हो। तो मेरे मुंह पे करोगे दैनिक प्रक्रिया? आओ जो क्या है अब क्या कराना है? यहाँ हाथ लगाओ मेरे को ये वाला आसन करना है। कौन सा है आज तो नाम ही भूल जाता हूँ मैं तो। हाथ लगाओ थोड़ा। भुजंगासन। हाँ बैंड करो मुझे थोड़ा सा ऊपर की तरफ। करो ठीक से करो। करो ऊपर की दो। क्या कर रही? काटो। आनंद। यार क्या कर रही हो तुम? अरे हद है यार, क्या कहते हैं? मूली के पराठे। ये मूली के पराठे निकाल रहे हैं? किसने कहा था मूली के पराठे खाने के लिए? तुम ही लेके आए थे मूली के पराठे बना दो, मूली के पराठे खाने, मूली के पराठे खाने। मैं अब आए से आते मैं मूली के पराठे नहीं बनाऊंगी। किसने कहा था कि मैं बहुत टेस्टी बनाती हूँ मूली के पराठे? यार ऐसे कौन करता है? और बनाओ मूली के पराठे। हाँ देखो रखी है बिल्कुल। तुमने हद कर रखी है। ये क्या कर रहे हो? छी यार, जान निकल गई। जान निकल गई, जान निकल गई। ओहो। अब फोन में क्या कर रहे हो? खाना खाओ ना। हाँ हाँ अभी तो भूख लगी कितनी तेज। मतलब खाते टाइम में भी फोन चलेगा? न्यूज़ पढ़ रहा हूँ। खाते टाइम न्यूज़ पढ़ना जरूरी है? पहले खाना खा लो। तुम खाना खाओ ना अपना। ये मोबाइल छूट ना जाए। क्या कर रहे हो यार ये? दिक्कत हो रही है यार आज, क्या बताऊं तुम्हें। ठीक तो तुम्हें इधर की साइड ही करके करना था। बैठो ना। बैठो ना, बैठो ना। मैं नहीं खा पाऊंगी इसे खाना। साल तो लॉक नहीं कर रहा यार खाना टेस्टी क्यों ना है? जान है खाने में। धन्यवाद। क्या इसमें क्या प्रॉब्लम है? खाना खाऊं या नहीं खाऊं? अब आ रही तो क्या करूं? मुझे नहीं खाना तुम्हारे साथ खाना। अच्छा चलो ठीक है। क्या ठीक है, क्या ठीक है? बैठो बैठो, अब नहीं करूंगा, अब नहीं कर रहा। हो गया बस, खाना खत्म हो गया। बैठो बैठो। तुम तो ऐसे कर रही हो, मैं इंसान नहीं हूं क्या? मैं
कर नहीं सकता क्या? आ रहा है तो तो ये खाते टाइम कौन करता है? मैं जबरदस्ती कर रहा हूँ क्या? आज तो खाना खाया नहीं जा रहा मेरे से। ओह, मुझे नहीं खाना खाना। तुम्हारे साथ नहीं खाना। पानी पी लो। कहाँ से आ भाई? पानी पी लो। अरे खांसी भी नहीं, खांस भी नहीं पा रहा मैं आज। हाथ लो तुम आराम से, मुझे नहीं खाना। अच्छा चलो, अब नहीं कर रहा। मुझे नहीं खाना। अब नहीं करूंगा। अब मैंने रोक लिया, बिल्कुल एकदम ताला लगा दिया। आप ही खाओ। ताला लगा दिया। आ जाओ। ना ना खा रही, आप ही खाओ। मैं तो अलग ही खा लूंगी। A few moments later. लाइट बंद करो यार। अभी थोड़ी देर में मैं बंद कर दूंगी। मैं तो सो रहा हूँ। सो जाओ। ये मास्क लगा के क्यों सो रहे हो? जुकाम हो रहा है। तो मास्क लगा के सोओगे? और क्या करूं फिर? क्या कर रहे हो ये? थोड़ी दिक्कत हो रही है। इसलिए मास्क लगा के सोए थे? जुकाम उकाम कुछ नहीं हो रहा? क्या कर रहे हो यार? ये तुम क्या तो तुम हटो यहाँ से। जी यार, तुम एक बात बताओ, ये कर क्या रहे हो? ये क्या हो गया? ये मेरी साइड पे क्या क्या रहे हो? ये आराम से सोने भी ना दोगी मुझे? ये पता नहीं तुम्हारे सुबह से क्या ड्रामा लगा रखा है। अरे राम, क्या हो गया? क्या दिक्कत है ये तुम्हें? कर क्या रहे थे तुम, ये बताओ। एक कमजोर आदमी को सोने भी ना दोगी तुम। कमजोर? बीमारी में कमजोर हो गया। क्या कहने कमजोरी के? तुम क्या कर रहे हो? ये क्या कर रहा हूँ? ये चादर हटा के मेरी साइड ही किया जाएगा? आ रहे तो अब क्या करें, दैनिक प्रक्रिया है। दैनिक प्रक्रिया क्या है ये? और ये मोबाइल तो सो रहे थे, मोबाइल क्यों ले रखा है हाथ में? अब तुमने जगा दिया तो जग गया मैं, क्या करूं? ये दैनिक प्रक्रिया तुम यहाँ से निकलो। कहाँ जाऊं? निकलो यहाँ से। कहाँ सोऊंगा? हाँ तुम यहाँ नहीं सोओगे, और कहाँ सोऊं? बाहर जाकर सो। अच्छा, रूम से बाहर जाओ। मैं तो नहीं जा रहा। निकलो यहाँ से। तुम जाओ, तुम सो। मैं नहीं जाऊंगी, तुम निकलो यहाँ से। बहुत देर होगी तुम्हें देखते देखते। कहते हैं मैं नहीं सो सकती ऐसे। नहीं। मैं नहीं सो सकती। निकलो तुम यहाँ से। नींद आ रही है मुझे, सोने। उठो। नहीं उठो, रूम से निकलो तुम। जाओ, उठो यहाँ से, रूम से निकलो। मुझे नहीं पता, निकलो यहाँ से। निकलो, जाओ। ये लो अपना मोबाइल, ये लो अपनी चादर, ये लो अपना मास्क और ये लो अपना पिल्लो और जाओ रूम से बाहर जाओ। लो, जाओ रूम से बाहर जाके सो। जाओ। हाँ जाओ यहाँ से। आऊंगा नहीं। मैं नहीं सो सकती यहाँ पे ऐसे। निकलो। निकलो यहाँ से।